आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ डाबर नेचर केयर इसबगोल के फ़ायदे। अगर आपको कब्ज़ होता है, पेट अच्छे से साफ़ नहीं होता है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके इंग्रीडिएंट्स आप देखेंगे तो इसमें इसबगोल है, आंवला पाउडर है और चीनी मिली हुई है। ये उतना फ़ायदेमंद नहीं है जितना ये मेंशन कर रहे हैं, क्योंकि उसमें उन्होंने चीनी मिला दिया और इसके दाम वो लोग लेते हैं देखिए 360। मैंने इसे ऑर्डर किया था, ये मुझे 325 के कुछ अराउंड पड़ा। मैंने इसका इस्तेमाल किया, मुझे तो कुछ फ़ायदा दिखा नहीं या कुछ बेनिफिट मिले नहीं। बस जब भी इसका यूज़ करता था मुझे एक्स्ट्रा शुगर खाना पड़ जाता था। तो आप डिसाइड कर लीजिए, आप ट्राई कर सकते हैं वंस टाइम। अगर आपकी बॉडी को सूट किया तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।